फैसल बॉलिंग के निशान पर मौजूद, फेस करेंगे मलिक नहीं। अच्छा बॉल, पेस का बॉल लाइन पर पड़ता हुआ बॉल, एक और अच्छा बॉल, बॉल बीट हुआ कमर से। तो दोनों टीमों का बैलेंस बराबर और अच्छे मुकाबले की तौर पर फैसला एक बार फिर अच्छे विकेट पर गेंद की फेस करेंगे बैट्समैन शोबेज। अच्छा बॉल हुए तमाम फील्डर को। फैसल अच्छा बॉल पर दौड़ना शुरू किया, विकेट पर पहुंचे, आए गेंद की, इस गेंद को जाने दिया विकेट कीपर के पास, बोर्ड में आना के दरमियान फैसल विकेट पर पहुंची, आए इस तरह वापसी का परवाना दिया, तेज हुए गेंद को थामा अपने दाएं हाथ में, विकेट पर पहुंची, आए गेंद की, मालक ने बस गेंद को खेल लिया उम्दा अंदाज से और गेंद फाइड लेग बॉडी के बाद 4 रन के लिए। हमजा विकेट पर पहुंची, आए गेंद की, फिर दौड़ना शुरू किया, अंपायर नवीद को क्रॉस किया, गेंद की, इस गेंद को क्या खूबसूरत अंदाज से खेला, किसी फील्डर के लिए कोई मौका नहीं, तमाम के तमाम। एक दफा फिर हमजा विकेट पहुंची, आए गेंद की, इस गेंद को फुल टॉस बनाते हुए खेले, 1 रन बना और यही कुछ बन पाएगा क्योंकि बॉलर ने मिड विकेट और थर्ड मैन पे एक फील्डर मौजूद। हमजा आए गेंद की, हमजा मगर गेंद 2-3 थप्पे खाने के बाद टीम कवर पर 4 रन के लिए बाउंड्री लाइन से बाहर। खूबसूरत शॉट ऑफ स्टंप पर पड़ता हुआ खूबसूरत रन अप के साथ। अच्छा बॉल हमजा की जानिब से लंबे रन अप के साथ। अच्छा शॉट फिर खेल दिया फजल ने। गेंद की, इस गेंद को खेले, क्या खूबसूरत अंदाज है और किसी फील्डर के लिए कोई मौका नहीं। और गेंद एक टप्पा खाने के बाद बॉडी लाइन से बाहर, अंपायर सदाकत का इशारा, 4 रन। अच्छा बॉल मिलता शुमार, थोड़ा कांटे का मुकाबला तो फिर अच्छे खेल की तवक्को। गेंद की, इस गेंद को क्या खूबसूरत अंदाज से खेले और गेंद तारा बंदी हुई बॉडी लाइन से बाहर, एक और छक्का बल्लेबाज मलिक नहीम के बल्ले से निकलता हुआ यूं जबकि बॉलिंग एंड पर मौजूद सदाक तक। अच्छा शॉट खूबसूरती के साथ खेल दिया फील्डर भाई जरूर मौजूद है मगर 4 रन तक विकेट पे मौजूद, खतरे की घंटी बदस्तूर बरकरार। फैसल आए गेंद की, इस गेंद को क्या खूबसूरत अंदाज से खेले और अंपायर का इशारा देना होगा गेंद गोली की तरह बॉडी लाइन से बाहर, 4 रन के लिए। बड़ा शॉट मैंने टीम के 100 रहे अच्छे मुकाबले की तवक्को। हिट विकेट आउट ओवर वापस विलियन कमर ने दौड़ना शुरू किया, विकेट रोज आए गेंद को बैकफुट बनाकर बहुत ही खूबसूरत अंदाज से खेले और बेस्ट फील्डिंग का वजन पर खाशी और हाफिज अफजल आउट होने के बाद वापस। अच्छा शॉट से Mari done he bowling now to Malik Nahi, pass the ball and push it Nahi, named drive, Hamilton scored, got a pretty good body for 6. What a shot, बहुत ही खूबसूरत शॉट, इस छक्के के साथ स्कोर बढ़ता हुआ 64, 64 रन, बैक टू बैक 66, एक और शानदार स्ट्रोक मलिक नईम के बल्ले से निकलता हुआ। कमर विकेट पहुंची, आई गेंद की नेक्स्ट पर गेंद, अंपायर का इशारा देना होगा, आउट होने का खतरा और अच्छा शॉट खूबसूरती के साथ उठाकर खेल दिया और गेंद 6 रन के लिए मिडिल स्टंप पर पड़ता हुआ बॉल 78। अच्छा शॉट एक बार फिर बैक टू बैक दूसरा शानदार फजाई हमला। अगली गेंद का बहुत ही खूबसूरत अंदाज से बैटिंग करते हुए बॉलर ने दौड़ना शुरू किया, किसी फील्डर के लिए कोई मौका नहीं, तमाम के तमाम फील्डर इस गेंद को हसरत भरी निगाहों से देखते रह गए।
बॉलर विकेट पहुंचे आए गोल दूसरे क्षेत्र पहुंचा हुआ बहुत ही शानदार बैटिंग बॉलिंग रहीम की जानब से अफगान के मुकाम पर जारी। 6 रन के लिए गेंद बॉल 6 बॉल 6 छक्के। क्या खूबसूरत बैटिंग बॉलिंग। मुकर्रर 5 ओवर में 112 रन। अच्छा बॉल फील्डर, अच्छा स्ट्रोक फील्डर यहाँ पर मौजूद है। पहली कामयाबी शाही कलंदर की टीम को गोल फार्म जहांगीर कमर को अच्छा स्ट्रोक, बहुत अच्छा स्ट्रोक 6 रन के लिए। वाह कमर मोटानी की जानब से जहांगीर चेंज ऑफ पे स्लो बॉल और इस पर जवाबी मिडफील्ड 4 रन के लिए और अमगाह के मुकाम पर ये पहली बार दफा खेल रहे हैं। अच्छा स्ट्रोक कमर की जानब से 6 रन के लिए। 90 से लेकर 2011 तक ये शाहिया की नुमाइंदगी कर चुकी है। राजा साकब शाहिया क्रिकेट टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर और को ऑर्गेनाइजर। अच्छा स्ट्रोक स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड, वहां पर कोई बोल्ड फील्डर मौजूद है। 1 बॉल 4 रन के लिए बहुत अच्छी बैटिंग जारी है। फेजी स्लो वन स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड, फील्डर वहां पर मौजूद। फ्रेंड लाइट टूर्नामेंट की बात की जाए, अच्छा स्ट्रोक सही कोई क्या इनिंग्स का तीसरा ओवर फुल लेंथ पर हुआ बॉल, फील्डर वहां पर मौजूद। सही है क्या एक रन से कम से मुकम्मल किया कमर को इस मुकाबले खेलने में कामयाब हुए। फील्डर वहां पर मौजूद। फैजी कमर को फाइनल की जानब खेलने में कामयाब हुए। यकीनी तौर पर उनकी कॉल थी दूसरे रन के लिए। इमरान की जानब से 1000 कैश बॉल। भाई इमरान कितने इमरान सही कितने इमरान कितने गुजारिया। फेजी कमर को अच्छा स्ट्रोक बॉलर, अच्छा स्ट्रोक स्टेप डाउन द ग्राउंड 6 रन के लिए। ग्राउंड का अच्छा स्ट्रोक और 4 रन के लिए। 1 बॉल फील्डर जरूर मौजूद थे। एली अच्छा स्ट्रोक खेलने में कामयाब नहीं थे। वहां पर फील्डर शिरकत कीजिएगा शानदार फाइनल मैच। कदमों का इस्तेमाल और 6 रन के लिए। लास्ट बार फीड कर अली बैट होते एंजॉय जरूर करते हैं। वो हार रहे हो जीत रहे हो। बहुत अच्छा मैच, बहुत अच्छी आउट क्लास परफॉर्मेंस आज के मैच में शाही कलंदर की जानब से बहुत अच्छा साइन है इस नाइट टूर्नामेंट का और पहली विक्ट्री समेटने में कामयाब हुए। Congratulations to Shahia Kalandar team and all players along with his partner.